भाई जिन्हें ट्रैक्टर से जमकर लेना है काम, उन्हें तो सताएगा ना डीजल का बढ़ता हुआ दाम। तो इसी के चलते आपको बताता हूँ 3 ऐसे ट्रैक्टर जो माइलेज के बाप हैं। नंबर 3 महिंद्रा 475 DI। भाई जहाँ महिंद्रा ये नंबर 3 पर है तो सोचो नंबर 1 पर कौन सा ट्रैक्टर होगा। खैर इसका प्राइस है 6,50,000 रुपए। नंबर 2 सोनालिका 745 DI। इसकी अच्छी माइलेज के चलते इसे सड़कों के काम जैसे रेता बजरी ढोने के लिए सबसे ज्यादा इस्तेमाल किया जाता है। खैर कैश प्राइस 7 लाख रुपए। नंबर 1 जानने से पहले वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर देना ऐसी और वीडियोस के लिए। नंबर 1 जॉन डियर 5050D। पहले माना जाता था कि जॉन डियर बहुत ज्यादा तेल खाता है, बट अभी के न्यू मॉडल्स बहुत कम तेल खाते हैं।